नीम के पत्ते, ये वाले पत्ते हैं खाने हैं। लो खा लो, ये खा लो। आरू ये क्या है? पेड़ हैं? पेड़ पेड़ के पत्ते? किस पेड़ के पत्ते हैं? नीम के पत्ते हैं बेटा ये। स्वाद है, स्वाद है क्या? कितने स्वाद है? हैं? इतने कितने स्वाद हैं? इतने बहुत स्वाद है। ये है नीम के ताज़ा उगते हुए पत्ते। इनको खाने से कफ कंट्रोल होती है। कषाय स्वाद नहीं, तिक्त स्वाद है, तिक्त कड़वा। लो, देखा करो कफ को कंट्रोल करता है और बच्चों में पूरे साल फोड़ा फुंसी नहीं होने देता और रुधिर को साफ करने में भी महत्वपूर्ण योगदान है। आरू स्वाद है क्या? और खाने हैं? खाने हैं? बाजा के बाहर जाके खाने हैं? शाम को खाएंगे, ठीक है? बाजा के शाम को। ओके।